तो दोस्तों ये होने वाली है हमारी पहली फीडिंग, जिसमें हम दूध और ब्रेड ले आए और एक बाल्टी के अंदर हमने दूध और ब्रेड दोनों को मिक्स अच्छे से कर लिया। उसके बाद उसमें थोड़ा सा पानी भी डाल लिया और फिर हम उसको लेके निकल जाते हैं हमारे डॉग्स को फीड कराने के लिए। तो यहाँ पर एक फीमेल डॉग ने बहुत सारे पपीज़ दिए थे, तो पहले हम यहाँ पर आके उनको खाना खिला देते हैं। उसके बाद आगे जाकर हमें और भी बहुत सारे डॉग्स मिलते हैं। इन सभी डॉग्स को फीड कराने के बाद हम निकल जाते हैं दूसरी लोकेशन पर डॉग्स को फीड कराने के लिए। और यहाँ के डॉग्स भी बहुत ज़्यादा भूखे थे, तो हमने इनको भी खाना खिलाया। देखिए एक पपी तो वहाँ जाकर छुप गया था, तो हमने इसको बुलाकर खिलाया। उसके बाद हमारा खाना भी यहीं पर ही खत्म हो जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।